हींमाचल प्रदेश की 13 विधान सभा में कॉंग्रेस विधायकों की संख्या बढ़ कर 22 हो गई है तीन विधायकों के निधन से खाली हुई सीटों पर कॉंग्रेस ने विजय प्राप्त की भाजपा के 43 कॉंग्रेस के 22 माकपा का एक और दो निर्दलिय विधायक है कॉंग्रेस ने जुबल कोटखाई सीट भाजपा के कबजे से छीनी है जुबल कोटखाई में पहले भाजपा के नरेंदर ब्राग्टा विधायक थे अब यहां से कॉंग्रेस के रोहित ठाकुर विजई हुए हैं फतेपुर से सुजान सिंग पठानिया के पुत्र भवानी पठानिया पहली बार निर्वाचित होकर विधान सभा पहुंचे हैं इसके अलावा अरकी से संजय अवस्थी भी पहली बार निर्वाचित हुए हैं हालाकि उन्होंने पहले भी चुनाव लड़ा था आपको बता दें कि प्रदेश सरकारी एजनसी उपचुनाव की चार सीट में से तीन भाजपा को जीता रही थी मंडी संसरिय सीट पर भाजपा की जीत एक लाग से अधिक अंतर से दी गई थी फतेपुर अरकी विधान सभा सीटें भाजपा के खाते में दी गई थी केवल जुबल कोटखाई सीट पर कड़ा मुकाबला होता बताया गया था इस संबंध में मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर को जानकारी भी दी गई थी राजे विधान सभा अध्यक्ष विपिन सिंग परमार जुबल कोटखाई से विजई रोहित ठाकुर फतेपुर से विजई भवानी सिंग पठानिया और अरकी से विजई संजय अवस्थी को शपत दिलाएंगे शपत ग्रहन करने के बाद ये तीनों प्रदेश विधान सभा के विधिवत तोर पर विधायक बन जाएंगे शपत ग्रहन समारोहों के बाद प्रदेश विधान सभा में कॉंग्रेस विधायकों की संख्या 19 से बढ़कर 22 हो जाएगी पूर्व मुख्य मंत्री वीरभदर सिंग, पूर्व मंत्री सुजान सिंग पठानिया और पूर्व मुख्य सचेतक नरेंदर बराक्टा के निधन के चलते प्रदेश के तीन विधान सभाक्षेत्रों में 30 अक्तूबर को मतदान हुआ था हिमाचल प्रदेश में हुए उपचुनावों में जीत दर्ज करने वाले कॉंग्रेस के तीन नव निर्वाचित विधायकों को सोमवार को विधान सभा में शपत दिलाई जाएगी राजे विधान सभा अध्यक्ष विपिन सिंग परमार इनको शपत दिलाएंगे जुबल विधान सभा परिसर में शपत दिलाई जाएगी तीन विधान सभाक शेत्रों जुबल कोटखाई अर्की वा फतेफूर से कॉंग्रेस के प्रत्याशी जीत कर आएं हैं जिनमें जुबल कोटखाई से रोहित ठाकुर वा अर्की विधान सभाक शेत्र से संजे अवस्ती और फतेपूर विधान सभाक्षेत्र से भवानी सिंग पठानिया शामिल है। 2790 मत और फतेपूर से भवानी सिंग पठानिया को 2449 मत मिले थे। इन तीनों विधायकों की जीत के साथ कॉंग्रेस विधायकों का कुनबा बढ़ गया है। इस संदर्भ में अभी कोई तिथी निर्धारित नहीं हो सकी। औरिसमें झाल है झाल है। झाल है।